हे गाइस, वेलकम टू कॉम्पिटिटिव पाठशाला। तो कैसे हम सभी लोग। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि हम लोग सीरीज़ लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। जैसा कि CHSL और CGL का टाइपिंग होने वाला है, तो उसके लिए मॉडल जो पैरा होता है, किस प्रकार टाइपिंग वगैरह वहाँ पर दी जाती है करने के लिए, और क्या सॉफ्टवेयर वगैरह वहाँ पर किस सॉफ्टवेयर पर टेस्ट होता है आपका, ठीक है। और जो भी सारे बेसिक डिटेल्स है वो सारी आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो वीडियो अगर हेल्पफुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और इसका जो PDF है, यानी कि जो मॉडल पैरा है, इसका जो PDF है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए तो ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोग लाभ उठा सके इसका। तो चलिए, सबसे पहले जो थोड़ी सी जनरल बातें यानी कि जो बेसिक बातें उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, CGL के अगर आप एस्पिरेंट है, CGL का अगर आपका टाइपिंग है तो आपको 15 मिनट का उसमें टाइम दिया जाता है और उसमें स्पीड आपका 27 वर्ड पर मिनट रिक्वायर्ड रहता है, ठीक है। उसी तरह अगर हम लोग बात करें CHSL की, तो उसमें आपको 10 मिनट का टाइम दिया जाता है और 35 वर्ड पर मिनट आपका स्पीड मांगा जाता है, ठीक है। अगर आप हिंदी में डिस्क्रिप्टिव दिए हैं तो भी आप इंग्लिश में दे सकते हैं, या फिर आपने इंग्लिश में डिस्क्रिप्टिव दिया तो भी आप हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा एक क्वेश्चन पूछा गया था, इसीलिए मैं कमेंट भी ले रहा हूँ वीडियो में। तो चलिए अब देखते हैं, ये चौथा पैसेज है। इसके अलावा भी जो 3 पैसेज हैं वो अपलोड कर दिए गए हैं और बहुत सारे जो भी डाउट्स हैं वो इस वीडियो में आपके क्लियर हो जाएंगे। अगर आपने वो सभी वीडियो नहीं देखा तो एक बार देख लीजिए और टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ जाइए। और जो भी PDF आपको इसका मिलेगा मॉडल पैरा का, वो आप ज़रूर प्रिंट करके प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि देखिए आपको भी पता है कि ये बस क्वालिफाइंग नेचर का है। इसको क्वालिफाई करने के बाद आपका जॉब पक्का हो जाएगा। और टायर 1 और टायर 2 निकालने के बाद अगर आप इसमें कुछ भी गलती करते हैं जिससे कि आपको दिक्कत हो, तो थोड़ी सी निराश होने वाली ये बात है, क्योंकि यहाँ पर जो भी डिस्क्वालीफाई होते हैं उन पूरा मनोबल टूट जाता है। तो इसीलिए बहुत अच्छे से टाइपिंग कीजिए। अगर आप किसी पे भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, चाहे आप टाइपिंग मास्टर पे कर रहे हैं या फिर आप राटा टाइप या कोई भी सॉफ्टवेयर पे आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप बस लगे रहिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पैसेज है, और बिल्कुल ऐसा ही पैसेज आपको देखने मिलता है CHSL और CGL के टाइपिंग टेस्ट में, ठीक है। वहाँ पे जो टाइपिंग टेस्ट होता है वो उन लोग का जो सॉफ्टवेयर होता है NIC का, वहाँ पर कंडक्ट होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंगल टैब यूज़ हुआ है। उसके बाद यहाँ पर आपको इंटर नहीं कर रहा है। मैं ये बात हर वीडियो में रिपीट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट है, अगर यूट्यूब रिकमेंड नहीं कर रहा है वीडियो, बहुत ऐसे एस्पिरेंट है जिन तक नहीं पहुँच रहा है, अगर ये हो सकता है दूसरा वीडियो देख रहे हैं या तीसरा, इसीलिए उनको कम से कम ये पता चल जाए, ठीक है। तो यही रीज़न है। और आप चाहें अगर सब सीरीज़ का आप वीडियो एक एक करके देख रहे हैं, तो अगर आपको लगता है कि आपने दोबारा सुनना पड़ रहा है तो आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इंटर नहीं करना है। अगर आप ऐसे टाइप करते जा रहे हैं, जो भी वहाँ पर दिया हुआ है फॉर्मेट, आप ऐसे टाइप करते जाना तो ऑटोमेटिक आपका इंटर हो जाएगा और उसके बाद सेकंड लाइन में आप लिखने लगिएगा। लेकिन जहाँ पे आपका पैराग्राफ चेंज है वहाँ पे आपको इंटर करके सिंगल टैब यूज़ करना है, अगर ऐसे है तो, ठीक है। देखिए, और इसमें आपको अगर हम लोग बात करें CHSL में या फिर CGL में, जनरली जो होता है स्पेशल कीज़ वगैरह नहीं होते जो कि एक पैराग्राफ को टफ बनाते हैं, जैसे @ वगैरह हो गया, ठीक है। और भी सारे होते हैं जिसमें आपको शिफ्ट वगैरह यूज़ करने पड़ते हैं, तो वो सब उतना नहीं होता है। और जो डेली लाइफ में यूज़ होते हैं वर्ड्स वैसा ही होता है, उतना कुछ टफ वर्ड नहीं रहता है बड़ा बड़ा सा, ऐसे आप नहीं देखिए। जैसे आप ये भी देख सकते हैं, थोड़ा सा मैं पढ़ के भी सुना देता हूँ। इट इज़ स्ट्रेंज दैट द थिंग्स दैट वंस थ्रिल्ड यू एज अ चाइल्ड सीम ट्रिवियल टू मीनिंगलेस व्हेन यू ग्रो अप एंड टेक अनदर लुक एट देम, ठीक है। तो ऐसे ही दिया रहता है आपको, इसमें आपको नंबर वगैरह दिख सकते हैं, लेकिन आपको स्पेशल कैरेक्टर वगैरह ज़्यादा नहीं दिखेंगे, ना के बराबर होता है, ऐसा रेयर होता है, ठीक है। तो साइड में आपको वर्ड काउंट भी दिखाता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं वर्ड काउंट आपका 1788 होते जा रहा है। ये लाइन करने के बाद आपका कितना वर्ड टोटल होते जा रहा है, ठीक है। तो की डिप्रेशन जो आपका मांगा जाता है CHSL में, अगर हम लोग बात करें तो 1750 मांगा जाता है LDC पोस्टल असिस्टेंट या फिर सॉर्टिंग असिस्टेंट कोड कलर के लिए, ठीक है। तो ये आप सब आपको ध्यान में रखना है। और अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं प्रैक्टिस, तो आप लोग ये अगर वहाँ पे 10 मिनट का टाइम दिया जा रहा है आपको, तो आप ट्राई कीजिए कि घर में 8 से 9 मिनट में कंप्लीट करने का, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे थोड़ा सा नर्वसनेस आ ही जाता है, और ख़ास करके थोड़ा सा मिस्टेक होता है, तो आप लोग बिल्कुल नर्वस मत होइएगा, क्योंकि वहाँ पे भी छूट दी जाती है। जनरल के लिए 7% और बाकी जो कैटेगरी है 10% गलतियाँ कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि 1750 टोटल जो भी स्ट्रोक्स वगैरह जो आपको करने हैं वहाँ पे, उसमें से 7% आप गलती कर सकते हैं, उसके लिए माफ़ी है आपको।
उसके बाद 10% अदर कैटेगरी के लिए, ठीक है। जनरल के लिए 7 और 10% अदर। ये चेंज हो गया, पहले कुछ और फॉर्मेट था, कुछ अलग स्लॉट था, लेकिन अभी चेंज हो गया है। तो यही था फ्रेंड्स, अभी तक के लिए इतना ही, और जो नेक्स्ट सीरीज़ है उसमें मिलते हैं। और टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि जो PDF आपको मिल जाए और अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।